तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे रु ये नोटिसटा आसी आज 25 तारिख रे ओके 25 एप्रिल 2024 आपने देखिपे ये तो आपने थंबनेल भी देखिथे कि रिफंड नोटिस ओके देखा आम कौन अच्छी अटेंशन फॉर द कैंडिडेट्स ऑफ सीए नंबर RRC 01/2029 तो 2019 मसीह जो वैकेंसी आसाला रेलवे तरफ तार जो एग्जाम भी सरी तो रिफंड मनी रिफंड ऑफ एग्जामिनेशन फी तो एग्जामिनेशन फी जो से 500 टका लौची यूआर ओबीसी पाखु आ 250 टका जो नौ SC ST मान पाखु तो से रिफंड मनी ये नोटिसटा आसी तो कही रखी तो यहाँ लास्ट चांस अच्छे एमती किसी लिखा है देख लार्ज नंबर ऑफ कैंडिडेट्स कुड नॉट बी डन ड्यू टू रॉन्ग इनकम्प्लीट तो समस्त बहुत पिला पैसा आसी मैक्सिमम पिला पैसा पाई ना ओके इट इज फर्दर इन्फॉर्म्ड रिगार्डिंग रिफंड इट इज फर्दर इन्फॉर्म्ड दैट refund of large number of candidates could not be done due to wrong incomplete bank details. Hence, it has been decided to provide link update bank details as a last and final opportunity. तो गोटे फाइनाल अपॉर्चुनिटी से पुणी अच्छी 2019 मसीह जो एग्जामटा होता तो यहाँ आज आसी नोटिस कि लिंक गोटे दिज्व लास्ट माने ये जी अप्लाई कर तार रिफंडटा पैसा आसीपर ओके कैंडिडेट्स हुज रिफंड हैज नॉट मेड येट to make this last time opportunity to update their bank details ओके जो मैंने बैंक रे डिटेल माने अपडेट जो रिफंड मनी पाई ना तो से माने निज निजर अकाउंट नंबर देकी रिफंड मनी पाई पारिबे ओके तो ये देखो रेलवे रे गोटे सब ये स्ट्राटेजी कौन एमती पैसा नहीं कि पुणी रिटर्न दब ओके तो तापर भी देखो 2019 माने 2019 से 24 5 वर्ष पर पुणी रिटर्न आसीबो ओके देखिए ये कौन अच्छी ना some candidates had paid examination fee through internet banking क्रेडिट कार्ड यूपीआई ये सब जिन देते जार जार प्रोब्लेम है सच कैंडिडेट्स आर एडवाइज टू अपडेट देयर बैंक तो से अपडेट करने कही जार जार प्रोब्लेम अच्छी रिटर्न जापरि ना एन ईमेल एंड SMS विल सेंड टू ऑल सच कैंडिडेट्स ऑन रजिस्टर ईमेल आईडी तो निज निजर ईमेल आईडी को रजिस्टर ईमेल आईडी को एमती मेसेज जीव देन OTP ऑथेंटिकेशन करी बैंक डिटेल्स से पारिबे ओके केबेठू यहाँ हम देखिए आउ गोटे लास्ट नोटिस कौन अच्छी ना कैंडिडेट्स रिक्वेस्टेड टू एनश्योर द बैंक अकाउंट नंबर एंड IFSC कोड एंटर आर इन करेक्ट एंड करेक्टफुली चेक बैंक डिटेल्स कोड बिफोर सबमिटिंग द सेम it may be noted that modification of bank details after submission will be possible okay हाँ तो सेमती किसी से कही देख एमती किसी कही रिफंड मनी मिल 2019 मसीह जो होता माने वैकेंसी आसाला जो मैंने रेलवे ग्रुप डी देती रिटर्न मनी आसीज ओके लिंकटा एवेलेबल रही 26 तारिख रू एवेलेबल रही 26 रू एवेलेबल रही 10टा पाखु 5 मे पर्यंत ओके रिफंड बहुत पिलांकर एमती हुए कि गाँ गहली जो मैंने फॉर्म माने अप्लाई करती गाँव में रुहति पे इंटरनेट कैफ्रे जाकि फॉर्म पकई दिखते से इनफर्म पाते जहाँफल पैसा भी पाखु आसीपे ना 400 टका रिटर्न जो आसा कथा से 390 टका जो रिटर्न आसा कथा से आसीपे ना तो से जो मैंने इंटरनेट कैफ्रे फॉर्म अप्लाई कर जो ये देख ये ओनली वन रिफंड पर बैंक अकाउंट विल बी अलाउड जो गोटे बैंक अकाउंट केवल गोटे ही रिटर्न हम एमती कौन हुए गोटे बैंक अकाउंट गोटे इंटरनेट कैफ्रे जो फॉर्म पड़ती से रिटर्न अकाउंटा सी दे निज अकाउंटा समस्त दे से आसो ना निज अकाउंट नंबर निज ये देवाई पड़ो निजर हो जहाँ भी हो गोटे अकाउंट नंबर देवाई पड़ो ओके रिफंड आफ्टर डिडक्शन ऑफ चार्जेस पर जी रिटर्न हवा कथा से रिटर्न हो ओके तो बस ये थी इनफॉरमेशन आ कौन अच्छी ना ऑल कैंडिडेट्स आर एडवाइज दैट दे शुड कीप व्यूइंग द ऑफिशियल वेबसाइट RRB वेबसाइट को सब चेक करने कही बस ना आप आम चैनल सहित कनेक्ट रुहतु मिशन गवर्नमेंट जॉब सहित आम जिते जहाँ अपडेट आसो आपको इनफॉर्म करदेबू ओके तो चैनल को जो सब्सक्राइब करना दे सब्सक्राइब कर नियंतु एंड पाखर बेल आइकन को दबाई दिंतु जहाँफल कि जहाँ भी अपडेट जीव सब प्रथम आपने बस ये माने इनफॉरमेशनटा पैसा रिटर्न इनफॉरमेशनटा ओके तो कही रखी
अधिक अधिक वीडियो को शेयर करूँ बस इनफॉरमेशनटा मस्ट समस्त पाखे शेयर हवा दरकार जो मैंने बहुत मो सर्कल में बहुत पिलांकर पैसा आसीनी से पचार मतलब कि पैसा कहीं ग्रुप डी पैसा आसला तो से आज नोटिस आसी ओके तो आपण मैंने यही प्रोसेस रे पाई परिबे लिंकटा आपण मानक काली मिल जिवो वेबसाइट ऑफिशियल वेबसाइट रे मिल जिवो बस मु भी लिंक शेयर कर देबी ओके तो आपण मैंने अपडेट करंतु एंड आपण रिफंड मनी पाई परिबे थैंक यू फॉर वाचिंग द वीडियो like share and comment